दोस्तों इस वीडियो यानी कि व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करता है तो यहाँ पर जो मैसेज है वो यहाँ पर रिसीव हो जाता है, बट यहाँ पर जो नोटिफिकेशन साउंड है यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड नहीं यहाँ पर बजता है और इस वजह से यहाँ पर आपको पता नहीं चल पाता कि व्हाट्सएप पर किसी ने मैसेज किया या फिर नहीं। तो अगर आपको इस तरीके का प्रॉब्लम आता है तो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ स्टेप बताऊँगा, अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो यहाँ पर जो आपका प्रॉब्लम है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और जो नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रहा व्हाट्सएप का वो यहाँ पर बजने लगेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको चेक करना है कि यहाँ पर जो आपका फ़ोन है वो यहाँ पर साइलेंट मोड पे है या नहीं है। ठीक है, कई बार क्या होता है कि आप लोग अपने फ़ोन को जो है साइलेंट मोड पे कर देते हैं और इस वजह से यहाँ पर अगर आपको कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करता है यहाँ पर पता नहीं चल पाता। तो अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे है तो यहाँ पर आपको साइलेंट मोड को हटा देना। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपके फ़ोन का वॉल्यूम बटन था उसको आपको प्रेस करना और यहाँ पर आपको 3 डॉट पर क्लिक करके और यहाँ पर जो नोटिफिकेशन साउंड है उसको आपको यहाँ पर फुल कर देना। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, और यहाँ पर चेक करना है कि यहाँ पर जो है मैसेज आने पर नोटिफिकेशन साउंड बज रहा है या नहीं बज रहा। ठीक है, आपको इतना चेक करना। और इसके बाद भी यहाँ पर जो व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन साउंड है अगर नहीं बजता तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप ओपन कर लेना। ठीक है, इस तरीके से व्हाट्सएप ओपन करने के बाद यहाँ पर किनारे में आपको 3 डॉट दिखेगा, आपको 3 डॉट पर क्लिक करना। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग का, आपको सेटिंग पर क्लिक करना। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो कई सारे ऑप्शन दिखने मिलेगा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको जो है नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करना। ठीक है, यहाँ पर आपको 3 डॉट पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग, आपको यहाँ पर जो है रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पर क्लिक करना और यहाँ पर सिंपली आपको रीसेट पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर जो सेटिंग है यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन होगा, ठीक है, यहाँ पर आपको इसको ऑन कर देना अगर ऑन नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना। मेरे फ़ोन में जैसा दिख रहा है, ठीक है, सेम टू सेम आपको वैसे ही आपको अपने फ़ोन में भी रखना है। यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना। उसके बाद यहाँ पर सेकंड नंबर पे आपको ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन टोन का। ठीक है, तो आप इस पर क्लिक करके और यहाँ पर जो नोटिफिकेशन टोन है उसको आप यहाँ पर एक बार चेंज कर दीजिए। ठीक है, जैसे आप नोटिफिकेशन टोन के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर ये पूछ रहा है कि जो टोन है आप कहाँ से सेलेक्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं रिंगटोन को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो आप जहाँ से भी जो है टोन को सेलेक्ट करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको 2 ऑप्शन दिखेगा। ठीक है, यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है चूज लोकल रिंगटोन, अगर आपके फाइल में जो है कोई टोन है तो आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन, आपको इसको सेलेक्ट कर लेना। ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो काफ़ी सारा टोन देखने मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप जो कोई भी एक टोन आप यहाँ पर अप्लाई कर दीजिएगा, जो भी आपको टोन अच्छा लगे। आप चाहे तो उसके ऊपर आप प्ले करके यहाँ पर जो उस टोन को सुन सकते हैं और इसके सामने यहाँ पर लिखा अप्लाई, तो आप जो अप्लाई पर क्लिक करके यहाँ पर जो टोन को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर सिंपली आपको ओके कर देना और यहाँ पर जो टोन है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। ठीक है, इतना करने के बाद यहाँ पर आपको बैक आ जाना और यहाँ पर चेक करना है कि जो आपका प्रॉब्लम है वो आपका प्रॉब्लम सोल्व हुआ या नहीं हुआ। अगर आप इतना करते हैं तो जो आपका प्रॉब्लम है आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। और इसके बाद भी अगर आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होता, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना और जैसे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का, तो यहाँ पर आपको ऐप्स के ऊपर क्लिक कर देना। अब हो सकता है मेरे फ़ोन में ऐप्स का ऑप्शन है, तो हो सकता है आपके फ़ोन में ऐप्स का ऑप्शन ना है, हो सकता है आपके फ़ोन में जो एप्लीकेशन का ऑप्शन है या मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है या मोर का ऑप्शन है। तो आपको देखना कि आपके फ़ोन में जो है क्या ऑप्शन रहा है, आपके फ़ोन में जो भी ऑप्शन रहा है आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते अभी थोड़ा सा लोडिंग है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना और यहाँ पर आपको व्हाट्सएप ऐप को ढूंढना है कहाँ पर है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना और यहाँ पर आपको जो है व्हाट्सएप ऐप को आपको जो फाइंड करना है, व्हाट्सएप ऐप को आपको जो है ढूंढना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर देखते हैं व्हाट्सएप जो ऐप है वो कहाँ पर हमें देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं जो व्हाट्सएप ऐप है वो यहाँ पर देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पर मैं बता दूँ अभी देख सकते हैं मेरे फ़ोन में यहाँ पर लगभग 400 एप्लीकेशन है, इस वजह से यहाँ पर जो व्हाट्सएप ऐप है यहाँ पर ढूंढने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ। तो आप चाहे तो यहाँ पर डायरेक्टली व्हाट्सएप को जो है सर्च कर सकते हैं, आपके सामने व्हाट्सएप एप्लीकेशन आ जाएगा और यहाँ पर आपको जो है व्हाट्सएप ऐप के ऊपर क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होकर आ जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ अगर आप जो फ़ोन के सेटिंग में जाकर जो है इस पेज पर नहीं आ पाते, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप ऐप को आपको होम पेज पर लेकर आना और यहाँ पर आपको जो व्हाट्सएप ऐप के ऊपर आपको प्रेस करके रखना है। अब जैसे आप व्हाट्सएप ऐप के ऊपर प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर आपको आई का बटन दिखेगा। ठीक है, या तो हो सकता है यहाँ पर लिखा है ऐप इन्फो, तो अगर यहाँ पर ऐप इन्फो लिखा था तो आप जो ऐप इन्फो पर क्लिक कीजिएगा और अगर आपको यहाँ पर आई का बटन दिखता तो यहाँ पर आपको जो है आई का बटन पर क्लिक करना। तो मेरे में आई का बटन दिख रहा था, यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ। आपके फ़ोन में यहाँ पर ऐप इन्फो लिखा है तो यहाँ पर आप जो है ऐप इन्फो पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप जो है डायरेक्टली उसी पेज पर आ जाएंगे जैसे मैं यहाँ पर मैंने जो फ़ोन के सेटिंग में जाकर आपको बताया था। ठीक है, अब यहाँ
पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो काफ़ी सारा ऑप्शन देखने मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन का, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो काफ़ी सारा ऑप्शन देखने मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखना, यहाँ पर अभी जो है कोई भी ऑप्शन यहाँ पर जो ऑफ नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फ़ोन में, ठीक है, सभी ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं ऑन है। इसी तरीके से यहाँ पर आपके फ़ोन में जो है सभी ऑप्शन यहाँ पर ऑन होना चाहिए, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन यहाँ पर जो है ऑफ नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से आपको चेक कर लेना, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, चैट का, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैसेज नोटिफिकेशन का। तो आपको इस पर क्लिक करके और यहाँ पर देखना है यहाँ पर ये जो सभी ऑप्शन है यहाँ पर ऑन है या नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो है कोई भी ऑप्शन यहाँ पर जो ऑफ नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर बैक आ जाइए और यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है, ठीक है, ग्रुप नोटिफिकेशन का, इस पर क्लिक करके और यहाँ पर भी जो है सभी ऑप्शन को आपको ऑन कर देना। अगर पहले से ऑन है तो आपको ऐसे ही रहने देना, ठीक है। और यहाँ पर जो आपका प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको जो भी स्टेप बताया, अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो जो आपका प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। और उसके बाद भी अगर आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होता तो आपको यहाँ पर क्या करना, जो व्हाट्सएप चैट का बैकअप है, आपको अपने व्हाट्सएप चैट का बैकअप ले लेना, ठीक है। अगर आपको नहीं पता कि व्हाट्सएप चैट का बैकअप कैसे लेते हैं तो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप ओपन कर लेना। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको 3 डॉट दिखेगा, आपको 3 डॉट पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग का, तो आपको सेटिंग पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको चैट में जाना है, ठीक है। चैट में जाने पर यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा चैट बैकअप का, तो आपको जो चैट बैकअप पर क्लिक करना, ठीक है। और यहाँ पर नीचे आपको जाना और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, गूगल अकाउंट का, तो आपको इस पर क्लिक करके और यहाँ पर जो आपका जीमेल आईडी है, ठीक है, जिस जीमेल आईडी पर आप जो बैकअप लेना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पर आपको जो अलाउ कर देना, आपको यहाँ पर परमिशन मांगेगा तो यहाँ पर आप जो अलाउ कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो आपने जीमेल आईडी सेलेक्ट किया होगा वो जीमेल आईडी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा बैकअप का, तो आप जब बैकअप पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो आपका चैट है वो यहाँ पर बैकअप हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा और यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका चैट है वो यहाँ पर बैकअप हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो चैट है वो यहाँ पर बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। चैट बैकअप होने के बाद यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो व्हाट्सअप है आपको व्हाट्सअप को अपने फ़ोन से डिलीट कर देना, अनइंस्टॉल कर देना, ठीक है। और दोबारा से आप जो प्ले स्टोर से जाकर वहाँ से आप जो व्हाट्सअप को जो है डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और वहाँ पर जो चैट है आप उसको रिस्टोर कर लीजिए और जो आपका प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम जो है सोल्व हो जाएगा। और आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जो उसका बेल का आइकन क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट, ताकि नए वीडियो देखो सबसे पहले।